अगर आपके पास कोई पड़ोसी है जो दो पैरों पर चलता है, बहुत लंबा है और तेज दौड़ता है, तो हो सकता है वो एमू हो। चलिए एमू के बारे में जानते हैं। एमू ऑस्ट्रेलिया का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है। सबसे बड़ा पक्षी ऑस्ट्रिच है। एमू उड़ नहीं सकता, लेकिन ये 50 किलोमीटर/एच की रफ्तार से दौड़ सकता है। एमू का रंग भूरा होता है। उसकी गर्दन पर नीला रंग भी होता है। एमू पौधे, बीज और कीड़े खाता है। एमू के अंडे बहुत बड़े होते हैं। और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें।